हेलो गाइज, वेलकम टू अल्फा मोबाइल रिपेयर अप। आज हमारे पास PS5 का कंट्रोलर आया था जो कि वर्किंग नहीं कर रहा था। हमने भी एक बना के एक चेक कर रहे। देखो प्रॉपर, आप वीडियो में हर एक चीज़ हम लोग टेस्ट कर रहे। देखो चल रहा है प्रॉपर, देखो लाइव हर एक बटन काम कर रहे। कंट्रोलर जो स्टिक दबाओ ना, जो ये अपना, हाँ ट्रिगर दबाओ, ट्रिगर पीछे के ऊपर के दोनों, हाँ देख सकते हो गाइस, सब हमारा एकदम वर्किंग कर रहा है 100% ओबी। ऐसे